2001 में इस खबर ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया था। मिस्टर बीन और उसकी फैमिली कीनिया जा रहे थे एक छोटे से प्राइवेट प्लेन में। इस प्लेन का पायलट बेहोश हो गया, प्लेन आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था और मिस्टर बीन को प्लेन नहीं चलाना आता था। मिस्टर बीन की जगह अगर कोई और होता तो वो बेहोश हो जाता। मिस्टर बीन ने हिम्मत नहीं हारी, उसने स्टीयरिंग संभाला और प्लेन को हवा में बिल्कुल सीधा रखा ताकि क्रैश ना हो जाए। कई मिनटों तक वो मौत से लड़ता रहा, फिर खुशकिस्मती से पायलट होश में आ गया और उसने लैंड करवाया। लेकिन उस थोड़े से वक्त में मिस्टर बीन ने सबकी जान बचा ली थी। मुश्किल वक्त में चिल्लाना नहीं चाहिए बल्कि दिमाग यूज करना चाहिए। ये है रियल लाइफ हीरो। इस बहादुरी के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब तो बनता है।